हे गाइस, ये जो व्यू देख रहे हो ना, ये गंगा नदी का व्यू है। बहुत शांत नज़ारा है। यहाँ पे पानी देख रहे हो कितना कम है। मैं अपने भाई के साथ आई हुई थी, तो मैंने अपने भाई की वीडियो भी रिकॉर्ड करी, हरकतें देखो इसकी। तेरी यादों में खोया रहता हूँ, मेरा जीगा है जीगा समा। ये देख कर तो मेरे को बिल्कुल हंसी आ गया था सच में। एक एंटरटेनमेंट पार्ट हो गया था। तो ऐसा रहा जब हम गंगा नदी किनारे गए थे। बट यार कहीं सीरियसली पानी बहुत ही कम है एज कम्पेयर टू पहले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।